रेलवे पंप हाउस द्वारा वाटर सप्लाई में हो रहा है जल का दोहन। सुगम प्रेरी समाचार न्यूज रविंद्र कुमार सिटी ब्यूरो चीफ मिर्जापुर। उत्तर प्रदेश मिर्जापुर रेलवे स्टेशन रेलवे कॉलोनी की ओर जाते हुए रास्ते के बगल में वायरलेस कार्यालय के पास रेलवे पंप हाउस द्वारा बिछाई गई पाइपलाइन टूट जाने के कारण पूरे रोड पर पानी बह रहा है, जिसको संज्ञान में नहीं लिया जा रहा है। जल की एक एक बूंद को बचाने के अभियान को सरेआम नकारा जा रहा है। पेयजल की बर्बादी की जा रही है।